कितना लड़ते हैं हम तुझ से ऐ जिन्ध की, पिरोते हैं तुझ में अपने सपनों की बानगी, साथ सतर साल की कुल जमा उम्र के लिए, हम न जाने कितनी बार मरे और कितनी बार जिये, उसने मुझसे कुछ ऐसा वैसा क्यों कहा था, रंजिशों का ये सिलसिला बीसियों साल तक जला था, आधी उम्र मकान को बनाने और उसे सजाने समारने में लगा दी, जब आराम का वक्त आया, तो यमराज ने उपर से आवाज लगा दी, हर वक्त बस दूसरों की चिंता सताती रही, बच्चों के समझदार हो जाने पर भी उन्हें नसीहतें दी जाती रही, कभी पकड़ पाए न वक्त का एक भी लम्हा अपने हाथों से, रेत की तरहां उम्र फिसलती रही, हम खुद को बहलाते रहे बातों से, छोटी छोटी बातों पर उनको दुखी किया, जो हमारे अपने थी, और बरायों को खुश करने में लगे रहे घर में, रहे पर अन्मने से, दुनिया सच्पुच बड़ी खोफसूरत थी, पर हम कहां उसे देख पाए, पेशानी पर गहरी लकीरे खीच कर समझे कि हम तो जमाना देखाए, ये समझी न पाए कि कोई छोटा और कोई बड़ा नहीं होता, जाते समय चारों कांधों का भी प्रेमाना एकसा नहीं होता, जंग थी मुसीबतों से, गमों के लंबे उँचे पहार से, पर हम लड़ रहे थे, डरा रहे थे लोगों को एहकार की दहार से, जीवन भर बराबरी करते रहे कि कहीं किसी से पीछे ना रहे जाए, चाहें इस प्रतियोगिता में प्यार हार जाए और नफरत जीत जाए, जानते थे कि सबको एक दिन जाना है इस दुनिया को छोड़ कर, पल्ग भर कभी खेल नहीं ये जिन्दगी, निकल जाना है हमको सभी रिष्टे नाते तोड़ कर, पड़ी रहे फिर भी निन्यानवे की फेर में धून्डते रहे सिक्के, राख के ठंडे से धेर में, प्यार, महबबत, लगाव तब याद आए जब सासे तूट रही थे, हमारे अपनों की बंधन की दोर धीरे धीरे हाथों से छूट रही थे, हमारे अपनों की बंधन की दोर धीरे धीरे हाथों से छूट रही थे,